The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again. तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन। दोस्तों आज हम बात करेंगे क्या आपके घुटनों के से आवाज़ आती है। जी हाँ, घुटने किसी के चटकते हैं, किसी के अटकते हैं, किसी के करकर करते हैं, किसी के कड़क कड़क करते हैं, किसी के पता नहीं क्या क्या आवाज़ करते हैं, और किसी के हेलो हाई भी बोल देते होंगे, क्या पता। बट अगर आपके घुटने से आवाज़ आती है तो क्या आपके घुटने ख़राब होने वाले हैं, या हो चुके हैं, या होने वाले हैं, या आपको आर्थराइटिस होने वाला है, आपको क्या करना चाहिए, ये सारे सवाल उठते हैं हमारे मन में। मतलब आपके मन में, हमारे मन में थोड़ी उठते हैं, हमें तो पता है, हमें तो पता है आपके मन में उठते हैं। इसलिए आपके लिए आज ये सेशन लिया जा रहा है कि भाई काहे घुटनों से आवाज आती है, नंबर 1। और अगर आपके घुटनों से आवाज आती है तो क्या आपको आर्थराइटिस जल्दी होगा, और क्या करना चाहिए आपको इसके लिए। तो आइए बातचीत करते हैं। और सभी आए हुए दर्शकों से दरख्वास्त है कि मैं हूं डॉक्टर परमजीत, तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है, अभी करें। तो बातचीत शुरू करते हैं। बीच बीच में हम चाय भी पियेंगे, ठीक है। आहा, गरम गरम। छोटी मोटी जो क्रैकिंग होती है, पॉपिंग होती है, जब आप चलते फिरते हो, जब आप उठ के बैठते हो, तो वो नॉर्मल होती है जी। पहले समझ लीजिए, छोटी मोटी। एक स्टडी में ये देखा गया कि इट कुड बी अ साइन दैट यू माइट डेवलप ऑस्टियोआर्थराइटिस इन एन अर्ली एज अगर आपको पॉपिंग साउंड आता है नीज से। एंड अगेन दिस इज अगेन एक एज ग्रुप पे स्टडी किया गया इस पे। तो यस, एक चीज है कि अगर आपके नीज से साउंड आ रहा है तो ऑस्टियोआर्थराइटिस होने के चांसेस आगे चल के, जो बुढ़ापे में आपके घुटने का जॉइंट खराब होता है, वो आएगा। उसके बारे में हम बताएंगे क्यों ऐसा काहे। अब इसको क्या है, ये जो स्टडी है, स्टडी के बारे में अगर आपको बताएं तो इसमें क्या किया था उन्होंने कि 3,000 से ज़्यादा, 3,500 लोगों को देखा, उसमें इवैल्यूएट किया। उन्होंने देखा कि अगर ग्रेटिंग, कैकलिंग, पॉपिंग साउंड आ रहा है आपके घुटने से, तो उसको हम क्रिपिटस बोलते हैं। क्रिपिटस, कर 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 कर, ये जो है आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस के रिस्क में डाल देता है यहाँ पर। लेकिन जो उम्र देखी गई थी, 45 से 70 साल की उम्र देखी गई थी। एवरेज उम्र जिनकी स्टडी की थी वो थी 61। तो 45 साल के ऊपर अगर आपको ऐसे आवाजें आ रही हैं तो फिर वो आपका रिस्क ऑस्टियोआर्थराइटिस का ज्यादा है। ये रिसर्च में प्रूवन है। लेकिन अगर आप 19 साल के हैं, आप 17 साल के हैं, 16 साल के हैं, तो ऐसे सवाल आते हैं हमारे पास। 16 साल की उम्र में अगर आपके घुटने कड़क कड़क करक करक कर रहे हैं तो ये क्या रहा है, कि क्या हो क्या रहा है, क्या किया है आपने, क्या हुआ है, इसके बारे में समझते हैं। तो ये रिस्क जो है सेम उम्र, इस उम्र के लिए नहीं है, पहली बात तो ये। और रिस्क फैक्टर को समझते हैं, असेस करते हैं, और इससे प्रूव क्या होता है इससे वो भी बताते हैं। स्टडी अगर सजेस्ट करती है एक की जिनकी आवाज आती है उनको हायर रिस्क है आगे कुछ सालों में। और ये हुआ ही क्यों, आवाज आई ही क्यों है, याद रखिए ये एक जॉइंट है। जिस प्रकार आपकी गाड़ी है, एक कार है, वो आप जब लेते हैं तो आवाज नहीं आती है, लेकिन जब वो बार बार झटकों में घंगिंग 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 चला के गड्ढों से ले के कुछ ही सालों में उससे चंग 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 आवाज आने लगती है। टैक्सी में और बस में तो आप बैठे ही हैं, अजीबोगरीब सी आवाज आने लगती है। बिल्कुल वैसे ही जब होता क्या है, जब आप घुटने को इस्तेमाल करते हैं, कूदते फांदते हैं, तो घुटने के जॉइंट्स जो हैं वो थोड़े बहुत हिलते हैं। तो कई लोगों के जॉइंट्स जो हैं ढीले हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात जो ढीले हो सकती हैं, अब समझ आ रहा हूं मैं क्या है और क्यों है, राइट। आवाज़ ढीले होने की वजह से भी आ सकती है, लेकिन जो मेन आवाज़ का कारण है वो कुछ और है, राइट। और उसमें जो नी एलमेंट्स की बीमार होंगे, नी घुटने खराब होंगे, वो भी समझते हैं। एक पॉइंट है कि मान लीजिए अगर आपकी जो ये है, क्या नाम है, आप जो खड़े हैं, एक पैर पे खड़े होने लग गए आप, 2 की जगह एक पैर पे, तो क्या हो रहा है, नॉर्मली आपके पूरा भार, सेंटर ऑफ ग्रेविटी दोनों पैर पे आ रही है, बैलेंस्ड है। अब क्या हो रहा है, अब वो दोनों पैर की जगह एक ही पैर पे आ रही है, तो यहाँ का भार जो है इस तरफ के जॉइंट को ज़्यादा खींचेगा, यहाँ का भार जो है इस तरफ के जॉइंट के कैप्सूल को ऐसे खींचेगा। तो ये जॉइंट जो है
ऐसे के ऐसे हिलने की कोशिश करेगा। तो एक पैर पे खड़े होना या एक ही पैर से पे जंप करना, या जो डांसर्स होते हैं, जो लोग खड़े होके फिर इस जॉइंट को ऐसे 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 रोटेट करना, ये सारे मूवमेंट जो है जॉइंट की इंजरी लेवल्स और बढ़ा देते हैं। समझ रहे हैं बात को, क्या बोल रहे हैं हम? उसके ऊपर जॉइंट में कोई मुक्का तो नहीं मारेगा, पर आपको चोट तो लगी सकती है, लात तो मारी सकते हैं, गाड़ी गुड़ी लगी सकती है। तो अ लॉट ऑफ इंजरीज हैपन ओवर पीरियड ऑफ ईयर्स विच कैन लीड टू इंजरीज, विच कैन लीड टू, द बेसिक इज instability. Joint instability can lead to some kind of crackling sounds, in the increased crackling sounds. जो normal crackling sounds होते हैं, that which is this which comes from your fingers, ये क्यों होते हैं, ये कहाँ से आते हैं? This is basically joint space expansion. जॉइंट के अंदर एक बंद कमरा होता है, जॉइंट स्पेस होता है, जो कि एक जॉइंट जो है ऐसा हड्डी से रगड़ नहीं रही होती, हड्डी के बीच में गैप होता है, उसमें कार्टिलेज होता है, कार्टिलेज के बीच में अपना क्या बोलते हैं उसको, फ्लूइड होता है, साइनोवियल फ्लूइड, उसके ऊपर ऐसा कवर होता है पूरी तरह से। तो कवर के बीच में यहाँ पर हो क्या जाता है, ये जगह नहीं है। जब आप जॉइंट को ऐसे करते हो तो ये जॉइंट खींचा नहीं जाएगा, ये जॉइंट स्पेस खींचा जाता है। ऐसा जॉइंट स्पेस, इसको भी ऐसे भी खींचोगे तो भी ना फूटती है। तो ये जॉइंट स्पेस खींचा जाता है। तो इस जॉइंट स्पेस में जो लिक्विड होता है, उस लिक्विड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन गैसेस होते हैं। ये जो गैसेस हैं ये लिक्विड फॉर्म में होते हैं, ये गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो स्पेस वैक्यूम है। वो वैक्यूम में जब आप खींचते हो पक से एक बबल आता है, टप, इसलिए आवाज आती है टप। तो दैट काइंड ऑफ पॉप विच हैपेंस व्हेन यू पुल अ जॉइंट is not exactly a disease. It is a popping of that air bubble inside, which is caused because of the pulling effect. So वो is not, same thing can happen when you are getting up, जब घुटने पे खड़े हो रहे हो, वो चीज हो सकती है। लेकिन अगर ये चीज में आपको पेन नहीं होगा, ये चीज कर रहे हो, टप टप कर रहे हो, इसमें कोई पेन नहीं है आपको, ये कर रहे हो, ये कर रहे हो, ये कर रहे हो, कोई पेन नहीं है इसमें। लेकिन अगर आपको इस पॉपिंग के साथ पेन हो रहा है घुटने पे, then there might be a disease, then there might be a problem, then there might be a ailment कि आपके घुटने में joint space कम हो रहा है। It might be arthritis की शुरुआत, it might be actual crepitus. arthritis में जो crepitus आता है वो क्या होता है, वो actual bone की gap खत्म होने के बाद bone एक दूसरे से रगड़ रही होती है। That kind of friction is actually painful. bone एक दूसरे को touch कर रही होती है और वो फिर चलती है तो करक से पेन होता है। दैट इज वेरी वेरी पेनफुल, वेरी पेनफुल। ये मान के चलिए कि आप अगर अपना पैर उठाने की जगह जमीन पे रगड़ के चलते तो आपका पैर घस जाता, जैसे आपकी चप्पलें घस जाती हैं, रबर घस जाती हैं, ये पैर घस जाता कुछ ही टाइम पे। सेम वे अगर ये भाई साहब में गैप नहीं होती है तो ये भी बहुत प्रॉब्लम है। दैट इज देयर। सो ऑस्टियोआर्थराइटिस का रिस्क बढ़ता है, लेकिन द पॉइंट इज दिस काइंड ऑफ जॉइंट में अगर सिंपल साउंड है विदाउट पेन, देन नथिंग टू वरी अबाउट। सो दैट्स ऑल। नॉइजी नीज से डरो मत, अपना हाँ पोस्चर ठीक करो। अगर आप अभी क्या कर सकते हो अगर नॉइजी नीज आ रही है, सबसे इंपॉर्टेंट है नीज को, अगेन इट नीड सपोर्ट, उसके आसपास पे सपोर्ट दो, उस पर बैंडिंग करो, उस पर नी गार्ड, नी का जो होता है एंकलेट टाइप वो पहनो, और फिर एक्सरसाइज करो, फिर अपने स्क्वाट्स करो। आवाज़ नहीं आएगी, वो गिविंग कम आवाज़ आएगी, नहीं आवाज़ आएगी, फिर स्लोली उसकी जो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। इट सम कैल्शियम, विटामिन डी, अपना कोलेजन सप्लीमेंट्स, अपना ग्लूकोसामीन, दीज विल हेल्प यू नो एनहांस जो स्टेबिलिटी है जॉइंट की, उसमें जो कार्टिलेज है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करेगा। नॉट रियली कि ट्रीटमेंट है, हेल्प करेगा। सो ऑल दीज थिंग्स कैन बी डन एंड देन योर थिंग्स विल बी ओके। अगेन नीज पे प्रेशर डालने वाले काम मत करो, जो भी उल्टे सीधे काम कर रहे हो। नीज का काम है ऐसे ऐसे चलना, उस पर ऐसे खड़ो के ऐसे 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 वाला डांस मत करो। वट एवर इट इज, इफ यू आर डांसिंग देन रिमेंबर यू विल गेट नी प्रॉब्लम ओवर टाइम। सो उसके लिए आपके सप्लीमेंट्स होने चाहिए। दैट्स ऑल। थैंक यू सो मच। स्टे कनेक्टेड, स्टे हेल्दी।